बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। तो पिछले 1 से 1.5 महीने से मेरे चैनल पर कोई वीडियो नहीं आ पाई, जिसका मेन रीज़न था कि मैं किडनी स्टोन की प्रॉब्लम में मुब्तला हो गया था। बहुत ज़्यादा बीमार रहा हूँ 1.5 महीना, तो कोई वीडियो मेरी नहीं आ पाई। व्यूवर्स मुझे मिस कर रहे होंगे। तो अभी अल्हम्दुलिल्लाह आप दोस्तों की दुआओं से, आप दोस्तों की मोहब्बतों से मेरी तबीयत कुछ बेहतर हुई है, तो मैंने सोचा चले अपने चैनल पर वापस वीडियोस को स्टार्ट करते हैं। तो इंशाअल्लाह ताला आज के बाद हमारी जो वीडियोस हैं हमारे चैनल पर रेगुलर आएंगी। तो इस 1.5 महीने में क्या हमें नफ़ा हुआ, क्या नुकसान हुआ, मेरा फ़र्ज़ बनता है कि मैं आप दोस्तों के साथ शेयर करूं। तो चलिए अपनी इस वीडियो का आगाज़ करते हुए मैं आप सबको बता देता हूं कि इस 1.5 महीने के दौरान मेरा जो बेटा था उस्मान, वही जानवरों का दाना पानी वगैरह करने आता रहा है। मैं तो आया नहीं। तो 1.5 महीने के बाद आज मैं शेड में दाखिल हुआ हूँ। तो मैंने सोचा चले अपने दोस्तों के साथ जो है ना, अपनी इस 1.5 महीने की प्रोग्रेस जो है वो शेयर की जाए। तो अगर सबसे पहले नुकसान की बात करें तो हमारे इस हीरा मुर्गे के साथ जो मुर्गी हुआ करती थी हमारी, वो एक्सपायर हो गई है। खुदा की कुदरत है कि उसको CRD वायरस हुआ था, जिसकी वजह से वो मुर्गी एक्सपायर हो गई है। तो अब हमारे इस हीरा मुर्गे के साथ ये मुश्की मुर्गी ही रह चुकी है। तो इंशाल्लाह ताला ये पट्ठा भी हमारा तैयार हो गया है। इनके साथ अब 2 मुर्गियां लाकर लगाने का हमारा प्रोग्राम है। तो अगर उसके बाद बात करें तो माशाल्लाह ये देखें जी, होगो के माशाल्लाह बच्चे निकले हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ये 2 बच्चे होगो के, फोकस नहीं कर पा रहा कैमरा, शायद। हाँ जी, ठीक हो गया। ये देखें, ये होगो के 2 बच्चे माशाल्लाह निकले हुए हैं। तो इस जो ये जो अपना मेल था, इसके जो फीमेल थी उसको चर्बी लगी हुई थी। तो हमने जनाब उसकी चर्बी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक कर ली है। ये फीमेल है वो वाली। तो अगर जावाज की मैं बात करूं तो अल्हम्दुलिल्लाह जावाज जो है ये लोड हो चुकी है। जावाज जो हमारी है वो अंडे देने वाली हैं बहुत जल्द। उसके बाद अगर कॉकटेल्स की बात करें तो कॉकटेल जो हमारे जनाब हैं उन्होंने कोई प्रोग्रेस नहीं अभी तक दिखाई। अंडे वगैरह, बच्चे वगैरह इनके नहीं अभी तक आए। अगर ये वाइट वाले लव बर्ड्स की बात करें तो इनके बच्चे 3 आकर एक्सपायर हो चुके हैं। यहाँ हमारा जो पेयर था अल्बाइनो ब्लैक आई इंटू क्रीमिनो, उसके भी 2 बच्चे 3 निकलकर एक्सपायर हो चुके हैं। तो अगर हम अपनी फिंचेस की बात करें तो हमारी फिंचेस ने माशाल्लाह ब्रीड कर दी हुई है। ब्रीड में से माशाल्लाह ये देखें, एक बच्चा ये बैठा हुआ है, दूसरा बच्चा वो बैठा हुआ है, वो कोने में आपको नजर आएगा। तो ये 2 चिक्स माशाल्लाह हमारी फिंचेस ने भी हमें दे दिए। तो ऑस्ट्रेलियन की अगर बात कर लें तो ऑस्ट्रेलियन अल्हम्दुलिल्लाह से ये देखें, ऑस्ट्रेलियन के भी हमारे चिक्स निकले हुए हैं। आगे ऑस्ट्रेलियन के हमारे पेयर्स की जो वो लेग आ रही है। ये जो नीचे आपको फिरते हुए नज़र आ रहे हैं, ये माशाल्लाह इसी क्लास के बच्चे निकले हुए हैं। 5 बच्चे हैं। एक वो सामने बैठा हुआ है, वो वाला लास्विंग कलर में बच्चा है। एक ये रेड आई है, एक ये रेड आई नीचे है, ये वाला। और वो परले 2 भी माशाल्लाह बच्चे इसी क्लास के निकले हुए हैं। अब अगर दोबारा इनकी बात करें तो अल्हम्दुलिल्लाह से इन्होंने दोबारा लेइंग स्टार्ट कर दी हुई है। ये देखें जी, माशाल्लाह अंडा आ चुका है, तो दोबारा से लेइंग स्टार्ट कर दी। अगर ओवरऑल बात करें तो ओवरऑल माशाल्लाह हमारे ऑस्ट्रेलियन, हमारे होगोज, फिंचेस, इन्होंने माशाल्लाह अच्छी प्रोग्रेस दी है हमें। नुकसान की बात करें तो नुकसान, वो जो मुर्गी हमारी एक्सपायर हो गई है हीरा की, वो बहुत बड़ा नुकसान है मेरे लिए। दुआ कीजिएगा अल्लाह पाक मेरे इस नुकसान की भरपाई कर दे। बेशक जान जो होती है वो अल्लाह की इख्तियार होती है। जान लेनी भी अल्लाह ने, जान देनी भी अल्लाह करीम नहीं है। तो हर चीज़, नफ़ा नुकसान सब मेरे मालिक की इख्तियार है। तो इस पूरे 1.5 महीने की प्रोग्रेस जो है ना वो मैंने आपसे शेयर कर दी है। तो अभी अल्हम्दुलिल्लाह मेरी तबीयत काफ़ी सारी बेहतर है। इंशाअल्लाह ताला आने वाले दिनों में मेरी मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियोस, मालूमाती वीडियोस आएंगी। तो जुड़ी रहिएगा हमारे इस चैनल के साथ। हमारी वीडियोस अगर आपको अच्छी लगती हैं तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा और बहुत सारा ख्याल रखिएगा। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।